See, this chapter is important. You have to solve as many questions as you can. तो अपने नोट्स में है वो तो करो ही बाद में. प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स दिए हैं वो करो, क्वेश्चंस टू पॉन्डर वो भी करो. उसके सिवा वट एवर बुक्स आर अवेलेबल फ्रॉम दैट ऑल्सो ट्राई टू सॉल्व द क्वेश्चंस. बायोलॉजी टूडे मैगजीन आता है वो भी मैंने आपको बोल दिया है. उसके सिवा इंटरनेट पे भी बहुत सारे क्वेश्चंस है. So first 5 questions at least you do first. म्यूटेशन में जो हम लोगों ने किया है उतना ही सॉल्व करो, ज्यादा नहीं करो. 1 मिनट नाउ आई विल एडजस्ट. स्टार्ट करेंगे. क्वेश्चन नंबर 101, अल्टरनेशन ऑफ डीएनए सीक्वेंस रिजल्ट्स इनटू म्यूटेशन. करेक्ट. यू नो, ऑल ऑफ यू नो म्यूटेशन. म्यूटेशन मींस व्हेनेवर देयर इज सडन एंड इररिवर्सिबल चेंज इन द जेनेटिक मटेरियल दैट इज कॉल्ड एज म्यूटेशन. एंड म्यूटेशंस आर ऑफ टू टाइप्स. नंबर 1 इज स्पॉन्टेनियस और नेचुरल व्हिच विल हैपन नेचुरली. And second one is artificial or induced, which we do purposely by exposing the organism to certain mutagenic agents. And what are mutagenic agents? The one which will change the genetic material, the one which will alter the genetic material, they are called as mutagens. And which are mutagens? Some are physical, some are chemical. For example, X-ray, gamma ray, beta ray, then colchicine or mustard gas. These are mutagens. Now, 102, cancer cells generally. Cancer cells generally exhibit chromosomal aberrations. Chromosomal aberration means changes in genetic material. Now, a change of single base pair in the gene for beta globin chain in human hemoglobin that results in the change of amino acid residue glutamic acid to valine, which is due to sirf ek change ho gaya ek hi base mein to kya bolte hai usko hum log bataye aapko actually point mutation. Point mutation, correct. पॉइंट म्यूटेशन नाम आया है कहीं तो, मुझे लगता है वो सिकल सेल एनीमिया में है ना.
point mutation results due to it is due to what? Alteration in a base pair of DNA. इन वन बेस पेयर ऑफ डीएनए अभी ऊपर ही हम लोगों ने वो किया है इसलिए सिंगल बेस पे नो यूवी रेडिएशन इज एन एग्जांपल ऑफ अभी अभी मैंने बोल दिया यूवी रेडिएशन इज एग्जांपल ऑफ व्हाट यूवी रेडिएशन एक्स रेज बीटा रेज गामा रेज These are physical mutagens. Physical. Clear? Mustard gas वगैरह है वो chemical. Mustard gas. Then biological it's colchicine. Colchicine it is an alkaloid obtained from one plant called as colchicum automanel. Okay, remember this. Three types are there. Three types of mutagens. Physical is different types of rays. X-rays, beta rays, gamma rays, UV rays. These are physical. Chemical means mustard gas and biological means colchicine. Colchicine is an alkaloid and it is obtained from plant colchicum. Okay, then genetic disorders. Paanch solve karo, time deti hu 5 minute karo. 106 se leke 5 question, 110 tak. Chalo, start karo. 106 to 110. शायद 108 नहीं आएगा हाँ आपको देखो आता है तो करो एंड यू कैन रिफर टू द बुक नो प्रॉब्लम होगी तो बोल देना हाँ कंप्लीट हो गए तो बोल देना एंड यू कैन रिफर टू द बुक इफ यू वांट नो प्रॉब्लम नोट्स भी रिफर कर सकते हो
Done, ma'am. Done. Very good. Everybody has finished? Remaining students? Yes. Yes, very good. So हम लोग start करेंगे. चलो 106. Mendelian disorders are determined by mutation in single gene. Correct. You know, you have studied that, isn't it? Mendelian disorders. Which are Mendelian disorders? कौन से किए हैं आप लोगों ने? सिकल सेल एनीमिया. हाँ, एनीथिंग एल्स? थैलेसेमिया. थैलेसेमिया, करेक्ट. देन और हीमोफीलिया. हीमोफीलिया, कलर ब्लाइंडनेस, इजंट इट? सो यू हैव डन दिस. फिनिलकेटोन्यूरिया, सो यू नो दैट. Now 107, a disease caused by an autosomal primary non-disjunction is disjunction means separation. Non-disjunction means separation nahi hota hai. So which is that? Yes. 107. It is a Down syndrome. It is called as 21st trisomy. That means the number chromosome, 21 number chromosome, it does not get separated. So the person will get one extra chromosome, that is 21 number. And total number of chromosome in such person or such child will be 47. And that is called as Down syndrome. आपको पता है ना, ये आपने पढ़ा है ना Down syndrome? Yes. So Down syndrome, it is due to non-disjunction. Then example for autosomal hyperaneuploidy. Hyper means one extra chromosome. We'll get in Down syndrome only. Because just now we have studied that 21st number wala jo chromosome hai, wo jyada rehta hai because it does not get separated. Then 109, which of the following is not a Mendelian disorder? Turner syndrome. Why Turner syndrome? Yes, why you think Turner syndrome? It is a chromosomal disorder. But acha, it is not a Mendelian disorder. It is chromosomal disorder. Correct, correct. Then 110. Which of the following most appropriately describes hemophilia? क्या होगा वो 110 का? X-linked recessive gene disorder. You know that it is X-linked, correct. X-linked recessive gene disorder, correct. 111 करेंगे अभी आगे का. 11 से लेके 15 तक करो. और सब लोगों ने आंसर देना चाहिए. 111 से आगे 5 करो.
When you will complete, tell me. Done. Yes, very good. 111. The gene for hemophilia is located on X chromosome. Hence, it is normally impossible for hemophilic father to pass the gene to his son. Right. Hemophilic father to pass the gene to his son. Because father will give Y chromosome to son. You know, father is having XY, isn't it? Mother is having X. So father will produce two types of gametes. One is X, another one is Y. Or X de denge, so that will be daughter. And Y hoga to son. So naturally, he cannot pass this particular gene to his son. Correct. Next question, hemophilia disease is related to clotting mechanism of blood. Very good, very good. Which of the following is the symptom of hemophilia? Non-stop bleeding from the injured site. Do you know another name for hemophilia? Or Bleeder disease. Royal's disease, correct. Because it was observed in Britain, in the royal family. That is why. Now, 114, identify incorrect statement with respect to hemophilia. It is sex-linked dominant disorder. Sex-linked recessive disorder, not dominant. Correct. 115, the genes responsible for red-green color blindness are located on? X chromosome. Yes, very good. 116, bhi aa jayega, dekho. If a colorblind man marries a woman who is homozygous for a normal color vision, colorblind man marries a normal woman, the probability of their son being colorblind is? Zero. 0%, correct. Because it is a recessive disorder, XH, hai na? Aur son ke paas kaun sa jane wala hai? Y chromosome. Isliye 0% probability is there that the son will be colorblind. Abhi bada question hai. तो 117 से 120 तक करो, लंबे लंबे हैं, तो आप सॉल्व करो, टाइम मिलेगा आपको 117 टू 120. आप लिख के भी देख सकते हो बोर्ड अपने नोटबुक पे.
अभी 117 देखो, इफ अ कलर ब्लाइंड फीमेल मैरिज अ नॉर्मल मेल, तो कलर ब्लाइंड फीमेल है तो कैसे हुआ, एक्स स्मॉल एच, एक्स स्मॉल एच, बराबर। नॉर्मल मैन मीन्स एक्स कैपिटल एच वाई। तो अभी देखो एक्स कलर ब्लाइंड फीमेल, अब समझ रहे हैं ना, या मैं बोर्ड पे लिखूं, ऑल डॉटर्स विल बी कैरियर, कैरियर एंड ऑल सन्स वुड बी कलर ब्लाइंड। बोर्ड में, बोर्ड पे लिखने की जरूरत है, चाहिए तो मैं करके दिखाती हूँ, जिनको नहीं समझ में आता है उनके लिए, लेकिन मुझे ये सब रखना पड़ता है। ठीक है, क्या लिखा है, कलर ब्लाइंड फीमेल, कलर ब्लाइंड फीमेल है, कलर ब्लाइंड फीमेल दैट मींस एक्स स्मॉल एच मैरिज नॉर्मल पर्सन मींस एक्स कैपिटल एच फाइव। तो इससे हो गए गैमेट्स फॉर्म एक्स स्मॉल एच, एक्स स्मॉल एच, यहां से हो गए एक्स कैपिटल एच एंड वन। देखो नाउ दिस वन मैरी, दिस वन फ्यूजेस विद दिस वन, एक्स कैपिटल एच, एक्स स्मॉल एच, ये और ये हो गया, तो अभी यही होने वाला है। एंड इफ दिस फ्यूजेस विद दिस और इफ दिस फ्यूजेस विद दिस, क्या मिलने वाला है, एक्स स्मॉल एच वाई। दैट मीन्स फ्रॉम दिस वाई, दिस के पास में वो सन होगा, so all sons will be color blind and all daughters will be, you can say they are carriers. दिखाई देता है ना आपको बोर्ड पे, because daughters को x capital H मिलने वाला है father के हाथ से, इसलिए they will be carriers. दिखाई देता है ना बोर्ड पे जो लिखा है वो, yes. So जिनको नहीं समझा है उनके लिए लिख के रखा है। Now next one, 118, अभी मैं साइड में ही बैठती हूँ तो फिर बाद में मुझे लिखना है तो जगह मिलेगी। 118, बोथ मेल एंड फीमेल हैव नॉर्मल विजन, दो देयर फादर्स वेर कलर ब्लाइंड एंड मदर्स डिड नॉट हैव एनी जीन फॉर कलर ब्लाइंडनेस, द प्रोबेबिलिटी ऑफ देयर डॉटर बिकमिंग कलर ब्लाइंड इज। अभी ये देखते देखते ही आपको जीनोटाइप समझना चाहिए। बोथ मेल एंड फीमेल हैव नॉर्मल विजन, यानी दोनों के पास एक्स कैपिटल एच तो है ही, दो देयर फादर्स वेर कलर ब्लाइंड। तो अभी जो फीमेल होगी ना उसके पास होगा एक्स कैपिटल एच, एक्स स्मॉल एच, क्योंकि उनके दोनों के, दो मेल एंड फीमेल दोनों के फादर्स कैसे है, कलर ब्लाइंड है, तो फीमेल के पास क्या होगा, एक्स कैपिटल एच, एक्स स्मॉल एच, एक्स कैपिटल एच, एक्स स्मॉल एच, और मैन के पास कैसे होगा, एक्स कैपिटल एच वाई, बिकॉज देयर मदर्स आर नॉट कलर ब्लाइंड। तो अभी इनका देखो क्या होता है, अभी जो मैंने जीनोटाइप लिखा है ना वो नीचे वाला पूछ दो, तो ये इसका देखो क्या होगा, अभी ये हो गया अपना जीनोटाइप 0%, 0%। देखो समझ गए ना, पढ़ते पढ़ते ही मन में आना चाहिए, बोथ मेल एंड फीमेल आर नॉर्मल, यानी दोनों के पास एक्स कैपिटल एच है ही, ओके, एंड देयर फादर्स आर कलर ब्लाइंड, इसलिए इमीडिएटली फीमेल के पास एक्स स्मॉल एच है लिखने का, या तो वाई है, सवाल ही नहीं उठता है। अभी करके देखो क्या होता है, इसमें क्या आएगा आपको, ऑल डॉटर्स विल बी नॉर्मल, दे आर नॉट कलर ब्लाइंड, सो 0%। समझ गए, yes. 119, अभी 119, a woman has an X-linked condition on one of her chromosomes, this chromosome can be inherited by, who will inherit that, only sons, why sons, daughter के पास भी जा सकता है ना, ऐसे थोड़े ही है कि son के पास ही जाएगा, क्योंकि X ही है ना, both sons and daughters, फादर के पास होगा तो ओनली डॉटर्स आंसर रहेगा, लेकिन मदर के पास है तो मदर में तो दोनों एक्स एक्स ही है, दो एक्स है, तो नेचुरली इट विल बी बोथ सन्स एंड डॉटर्स। 120 करो, आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट विद रेफरेंस टू सिकल सेल एनीमिया, अब पढ़ो, इतना लंबा मैं नहीं पढ़ती हूँ, इजी है ना,
एकदम इजी है 120. It is a sex-linked disorder. It is not a sex-linked disorder. It is due to mutation, point mutation. So that is wrong statement. 121. RBC. Yes, very good. 121 ka answer RBC. In a person suffering from sickle cell anemia, the RBC has become half moon shape. Then complete the analogy with reference to mutation molecular structure of hemoglobin in the sickle cell anemia. GAG से क्या होता है? एक ही nitrogen base change होने वाला है. और ये answer है ना, अपने book में नहीं है, CBSE के book में है, नहीं तो अपने notes में है. तो क्या होता है GAG से, क्या हो जाएगा वो? GUG. GUG. GUG होता है, बराबर है, बराबर. Now replacement of which one of the following nucleotide in the HBA gene causes sickle cell anemia? कौन सा जीन चेंज होता है? A to T. T होगा तो बाद में U होगा ना उसके सामने, T के बदले U होगा. Correct. Now 124. Which of the following appropriately describes the genetic disorder phenylketonuria? कहा गया? हाँ. आएगा आपको, इजी है, बुक में लिखा है. It is an inborn error of metabolism inherited as autosomal recessive trait. Correct. It is inborn error of metabolism. Correct. Now 125. An individual suffering from phenylketonuria lacks an enzyme that converts. ये भी अपने book में दिया है. Phenylalanine to tyrosine. Yes. Correct. Then 126. Thalassemia and sickle cell anemia are caused due to a problem in a globin molecule synthesis. Select the correct statement. Thalassemia is due to less synthesis of globin molecules. ये भी दिया है अपने बुक में, है ना? मिल गया ना, बुक में ही मिला ना या नोट्स में मिला? दिया है. 127. Which of the following is not true for thalassemia? नहीं पता है तो बुक देखो, चलेगा. D option. Yes, दिया है वो भी अपने बुक में. देखो HB1, HB2 दोनों दिया है. जीन्स HB1A and HBA2 present on chromosome 11, वो भी अपने बुक में ही दिया है. 128. मुझे लगता है अभी ये क्वेश्चन आप कर सकते हो ना, तो हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे. देखो मुझे लगता है ये सब इजी है अभी, क्योंकि ये बुक में डायरेक्टली आपको आंसर मिलने वाले हैं. तो आई थिंक दैट यू विल डू दिस, दैट मींस व्हाट एवर क्वेश्चन नाउ आई एम लिविंग लाइक दैट. और उसके बाद है प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स, और उसके बाद है पॉन्डर्स, क्वेश्चंस टू पॉन्डर. ये क्वेश्चंस आप सॉल्व करो और उसमें जो डाउट है वो मुझे पूछो. तो अभी हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, दैट इज किंगडम प्लांटी. तो किंगडम प्लांटी
आपको याद है और उसमें कुछ डाउट है तो पहले मुझे पूछो। किंगडम प्लांटी के नोट्स आपको मिले हैं? मिले हैं ना? Yes. तो वो पहले आप थोड़ा देख लो। देख लो मीन्स क्वेश्चंस, क्वेश्चन नहीं, नोट्स देख लो। हाँ, कैरेक्टर्स वगैरह सब कुछ दिया है, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, लाइफ साइकिल, ये पहले एक जस्ट देख लो कैसे है, और बाद में उसमें कुछ डाउट्स है वो पहले मुझे पूछो, क्योंकि ये लास्ट ईयर का चैप्टर है। और जो नहीं याद है वो मुझे पहले एक्सप्लेन करने दो, और वो होने के बाद ही हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वेश्चंस। ओके, सो मैं तब तक मेरा ईमेल खोलती हूँ और आप देख लो पहले, और जो नहीं समझ में आता है वो मुझे पूछो, मैं एक्सप्लेन कर दूंगी पहले। मुझे लगता है थोड़ा तो एक्सप्लेन करना ही पड़ेगा। एक एक पेज नोट्स का देखते जाना। देखो फर्स्ट पेज पे उन्होंने क्या दिया है, तीन सिस्टम्स दिए है, आर्टिफिशियल सिस्टम, नेचुरल सिस्टम एंड पॉलीजेनेटिक सिस्टम। यू नो आर्टिफिशियल सिस्टम मींस बेस्ड ऑन मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स, नेचुरल सिस्टम मींस व्हाट, इट इज बेस्ड ऑन डिफरेंट पॉइंट्स, एनाटॉमी, एम्ब्रियोलॉजी, देन इवन फिजियोलॉजी वैसे। Then phylogenetic means what? Phylogeny means evolutionary history of a particular group of organism, that is called as phylogeny. And whatever classification we are studying at present is based on phylogeny. Okay. उसके बाद उन्होंने दिया है numerical taxonomy, cytotaxonomy, chemotaxonomy. शायद ये आपको याद होगा. Numerical taxonomy, it is started by Smith and Snokel. It is also called as Adansonian, and here numbers, that means whatever number of similarities are there, differences are there, that is given importance. यानी कि कितने similarities हैं, कितने differences हैं, ये count करते हैं हम लोग, और number को importance दिया है. Cytotaxonomy means it is based on purely cytology, that means number of chromosomes, structure of chromosome, etc. And chemotaxonomy give importance to chemicals which are secreted by the plants. That is chemotaxonomy. It is given importance to that. Then classification diya hai. Ye to apne ko aata hai. You know that. Then characters diya hai. Algae se leke angiosperm. To abhi aap dekh lo. Aur alternation of generation end mein diya hai. Wo sab kuch aap logon ko yaad hoga. याद तो होना ही चाहिए क्योंकि मैं पूरा तो एक्सप्लेन नहीं कर सकती। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे, और अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन चाहिए तो मैं एक्सप्लेन करूंगी। देखो नोट्स देखो, और मैं 5-10 मिनट वेट करती हूँ, और उसके बाद मुझे बोलो, नहीं तो स्टार्ट करेंगे। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन आपको याद है, क्योंकि वो ही डिफिकल्ट है मेरे हिसाब से, और कुछ डिफिकल्ट नहीं है इसमें, बाकी तो आपको याद रखना है कैरेक्टर्स।
देखो और मुझे बोलो। हाँ Yes, any doubt? Any doubt? Alternation of generation explain करूं मैं? Yes, ma'am. या वो समझ में आया है हैप्लॉन्टी डिप्लॉन्टी वो एक्सप्लेन करना है कैसे? या दोनों कर दूं एक्सप्लेन? Yes, girls. Yes, ma'am. दोनों एक्सप्लेन करू ना, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, हैप्लॉन्टिक डिप्लॉन्टिक एंड दोनों ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन में बोर्ड पे लिख देती हूँ और आपको जो पॉइंट्स बीच में लिखना है ना वो मैं आपको बोल देती हूँ, आप लिख के ले लो। ओके, सो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। See, to complete the life cycle of any plant, two generations are necessary. And the two generations are sporophyte and gametophyte. And these two generations alternate each other. कौन से दो generations है? Sporophyte and gametophyte. अभी gametophyte means it is always haploid. चाहिए तो लिख के रखो, gametophyte is always haploid. Haploid means having only one set of chromosome. And लिख के रखा है, देखो gametophyte is always haploid. And then it will reproduce by sexual reproduction. यानी कि उसमें male और female gametes तैयार होंगे. And these male and female gametes will be haploid. And they will fuse together and will give rise to a zygote which will be diploid in nature. And that zygote which is there, it will divide and redivide by mitosis and a diploid sporophyte will be formed. And this sporophyte will produce spores by asexual reproduction. And the spores which are there, when they germinate, they give rise to gametophyte again. And that is called as alternation of generation. यानी आपको क्या याद रखना है? कि gametophyte is always haploid, it reproduces by sexual reproduction. And sporophyte is always diploid and it reproduces by formation of spores. That is asexual reproduction. ये आपको याद रखना है. See, अपने notes में और CBSE के book में भी life cycle of an angiosperm इसका diagram दिया है. वो आपको याद रखना है. कभी कभी ये diagram देते हैं NEET के paper में और आपको वो लेबल करना पड़ता है. तो क्या डायग्राम दिया है देखो, स्पोरोफाइट बताया है. स्पोरोफाइट इज द डोमिनेंट फेज एंड दैट स्पोरोफाइट विल गिव राइज टू, यू नो स्पोरोफाइट इन एंजियोस्पर्म विल प्रोड्यूस फ्लावर. फ्लावर इज अ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन. उन्होंने फ्लावर का डायग्राम तो दिया नहीं है लेकिन आपको पता है एंड्रोशियम एंड गाइनेशियम दीज आर द टू सेक्स ऑर्गन्स इन फ्लावर. एंड्रोशियम इज अ मेल सेक्स ऑर्गन which is having stamen. तो उन्होंने डायग्राम दिया है स्टैमिन का. आपको दिखाई देता है वो, आप देख रहे हो ना? Yes, ma'am. Yes. मिल गया है ना आपको वो डायग्राम? Yes. हाँ. तो स्टैमिन जो है तो वो क्या है, मैं मेरे बुक में से देखने के बजाय मैं अपने नोट्स में देखती हूँ क्योंकि आप लोग नोट्स देख रहे हैं.
तो नोट्स देखती हूँ और उससे एक्सप्लेन करती हूँ. तो नोट्स में क्या लिया है देखो, वही डायग्राम दिया है. एक मिनट. हाँ, स्टैमेन दिया है, एंथर और फिलामेंट लेबल किया है. इट विल प्रोड्यूस माइक्रोस्पोरेंजियम. माइक्रोस्पोरेंजियम मीन्स कोलन सैक. आप लोगों ने यही साल फर्स्ट चैप्टर में किया है. दैट माइक्रोस्पोरेंजियम और कोलन सैक्स विल कंटेन माइक्रोस्पोर मदर सेल्स विच विल अंडरगो मियोसिस एंड माइक्रोस्पोर्स और पोलन ग्रेन्स आर फॉर्म्ड. देखो उन्होंने डायग्राम में दिया है माइक्रोस्पोर्स. नाउ दीज पोलन ग्रेन्स फॉल ऑन द स्टिग्मा एंड देन जर्मिनेशन ऑफ दैट पोलन ग्रेन टेक्स प्लेस. हाउ इट टेक्स प्लेस यू नो, पोलन ट्यूब इज फॉर्म्ड एंड देन यू नो द जनरेटिव सेल विच इज देयर, इट डिवाइड्स इंटू टू एंड टू नॉन मोटाइल मेल गैमेट्स आर फॉर्म. वही डायग्राम दिया है. और दूसरा देखो, ओवरी स्टाइल एंड स्टिग्मा उन्होंने बताया है. इन द ओवरी यू विल गेट ओव्यूल. ओव्यूल इज मेगास्पोरेंजियम और उसमें एम्ब्रियो सैक कैसे तैयार होती है वो हम लोगों ने सेकंड चैप्टर में सेक्सुअल रिप्रोडक्ट फ्लावरिंग प्लांट में किया है. बाद में दैट एम्ब्रियो सैक कंटेन्स एग और फीमेल गैमेट. Now the male gamete and female gametes will fuse and a zygote is formed. And that zygote will develop into embryo. And that embryo, that means when the seed will germinate, it will give rise to sporophyte. Like that, alternation of generation is observed in angiosperm. Similar type of alternation of generation is observed in all plants. You know that. Only difference is, difference yaad rakho haan. Or if you want to write, take down the points. नोटबुक और पेन तैयार रखो. आई विल गिव यू फ्यू पॉइंट्स. तैयार हो गए तो मुझे बोल देना. पेन और नोटबुक निकालो. यस मैम. बोलो. इन थैलोफाइटा, इन थैलोफाइटा फर्स्ट पॉइंट है. इन थैलोफाइटा, थैलोफाइटा मीन्स अलगी. इन थैलोफाइटा gametophyte is a dominant phase. In thallophyta, gametophyte is dominant phase, while sporophyte is only one cell. Sporophyte is only one cell. वही पॉइंट में लिखो. इन द जाइगोट, इन द जाइगोट मियोसिस टेक्स प्लेस. इन द जाइगोट मियोसिस टेक्स प्लेस. हो गया तो बोल देना. हो गया लिख के. यस. Second point, in bryophyta, in bryophyta, gametophyte is dominant phase. Gametophyte is dominant phase. Sporophyte is multicellular. यानी देखो development हो गया. Thallophyta में sporophyte single celled है, लेकिन bryophyta में it is multicellular. Sporophyte is multicellular and semi-independent को partial parasite भी बोलते हैं. सेकेंड पॉइंट आपने लिखा है. इन ब्रायोफाइटा गैमिटोफाइट इज डोमिनेंट फेज, स्पोरोफाइट इज मल्टी सेल्यूलर एंड सेमी इंडिपेंडेंट. एंड व्हाट ब्रायोफाइटा आर कॉल्ड एज डू यू नो, दे आर कॉल्ड एज एम्फीबियंस ऑफ द प्लांट किंगडम. ब्रायोफाइटा दे आर कॉल्ड एज एम्फीबियंस ऑफ द प्लांट किंगडम.
Now third point, pteridophyta. Third point likho abhi. Pteridophyta are first true terrestrial vascular cryptogams. Repeat karu. Pteridophyta are first true terrestrial vascular cryptogams. हो गया लिख के बोलू आगे. Yes. Sporophyte is dominant phase. देखो अभी aquatic plants से aquatic habitat से amphibian हो गया. अभी purely land plants हो गया. अभी land पे आ गए plant. Evolution हो गई. और evolution हो गई तो gametophyte dominant नहीं है, sporophyte dominant हो गया. तो आगे क्या लिखना है? Sporophyte is dominant phase. Gametophyte is not dominant, but it is independent. Gametophyte is not dominant, but it is independent. Independent का मतलब पता है? Independent का मतलब क्या होगा? इंडिपेंडेंट का मतलब इट कैन प्रिपेयर इट्स ओन फूड, इट कैन एब्सॉर्ब वॉटर, दैट इज इंडिपेंडेंट. समझ गए? यस मैम. अभी लास्ट पॉइंट सब लोग लिख रहे हैं ना? यस. In gymnosperms and angiosperms, sporophyte is dominant phase. And gametophyte is very much reduced. आपको याद है एंजियोस्पर्म में फीमेल गैमिटोफाइट में कितने सेल्स रहते हैं? याद करो से रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट. फीमेल गैमिटोफाइट कितने सेल का है? Yes, anybody? फीमेल गैमिटोफाइट मीन्स एम्ब्रियो सैक कितने सेल की है? 8. 7 सेल, 8 न्यूक्लियस. और मेल गैमिटोफाइट कितने सेल का है? किया है हम लोगों ने कितने सेल से? पोलन ट्यूब कैरीज 2 नॉन मोटाइल मेल गैमेट्स. And these two non-motile male gametes along with pollen tube is called as mature male gametophyte. कितने cells हैं उसमें? भूल गए हम लोगों ने किया है ये chapter. Three cell, isn't it? That means ये point हो गया लिख के. In gymnosperms and angiosperms, sporophyte is dominant. Gametophyte is very much reduced. लिखे हो गया ये? Yes. तो और एक point लिखो, important, वो book में नहीं है. लिखो, in bryophyta and pteridophyta, only one type
only one type of spores, only one type of spores are produced. Only one type of spores are produced. That means they are homosporous. They are homosporous. Nahi to likho homospory is observed. Kuch bhi likho, homospory is observed. Likho nahi to they are homosporous. Meaning to same hai. Abhi last point. In gymnosperms and angiosperm, in gymnosperms and angiosperms, two types of spores are produced. Two types of spores are produced. कौन से टाइप है दो बोलो मुझे. हम लोगों ने लिख तो दिया टू टाइप्स ऑफ स्पोर्स आर प्रोड्यूस. कौन से याद है? रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट याद करो और मुझे बोलो कौन से टाइप के स्पोर्स है. दो टाइप, मेगास्पोर एंड माइक्रोस्पोर. यस वेरी गुड, माइक्रोस्पोर एंड मेगास्पोर. तो उसको बोलते हैं हेटरोस्पोरी. दे शो हेटरोस्पोरी. ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, दे शो हेटरोस्पोरी. अभी मैं एक क्वेश्चन बोलूं, अभी आपका आंसर आता है क्या? देखो ध्यान से सुनो, हाँ ध्यान से सुनो. एंजियोस्पर्म, चालू करती हूँ क्वेश्चन. एंजियोस्पर्म प्लांट्स आर, एंजियोस्पर्म प्लांट्स आर, फर्स्ट ऑप्शन होमोस्पोरस, दूसरा ऑप्शन हेटरोस्पोरस, तीसरा ऑप्शन बोथ होमो एंड हेटरोस्पोरस, फोर्थ ऑप्शन आइदर होमोस्पोरस और हेटरोस्पोरस. क्या होगा आंसर? पहला ऑप्शन होमोस्पोरस, दूसरा हेटरोस्पोरस, तीसरा बोथ होमो एंड हेटरोस्पोरस, चौथा आइदर होमोस्पोरस और हेटरोस्पोरस. क्या होगा आंसर? हेटरोस्पोरस. करेक्ट, दे आर हेटरोस्पोरस, बाकी कुछ भी नहीं, आइदर भी नहीं और बोथ भी नहीं. करेक्ट. नाउ सी हैप्लोन्टिक डिप्लोन्टिक डिप्लोहैप्लोन्टिक में नेक्स्ट टाइम एक्सप्लेन करूंगी जब हम वो क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे. तो अभी आप क्वेश्चन स्टार्ट करो. फर्स्ट 10 क्वेश्चंस, कितने क्वेश्चंस मैं देखती हूँ मुझे याद नहीं है. थैलोफाइटा में कितने क्वेश्चंस है वो देखती हूँ. इंट्रोडक्शन है, इंट्रोडक्शन, हाँ इंट्रोडक्शन में सिर्फ 3 क्वेश्चन है. ठीक है, तो आप 10 क्वेश्चन तो कर लो. जो नहीं आता है उसको नोट्स में देखो और चालू करो. फर्स्ट 10 क्वेश्चंस, आई विल आस्क यू आफ्टर 10 मिनट.
चलो कितने हो गए क्वेश्चंस, कितने क्वेश्चंस हो गए, करेंगे क्या? शैल वी स्टार्ट? करेंगे स्टार्ट? Yes, are you there, students? Are you there? और चले गए कहीं पे? Yes, आदित्य, दर्शना, देविका, are you there? और गए आप लोग छोड़ के बीच में? मनाली, मयूर, अजिंक्य, पूनम, निकिता, रिद्धि, सागर, अक्षय, शैल वी स्टार्ट? कैन यू हियर मी? Have you finished? Yes, students, have you finished the questions?
स्टार्ट करेंगे. क्वेश्चन नंबर वन, रीड द गिवन स्टेटमेंट्स एंड सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. क्या होगा इसका आंसर? देखो, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम ऑफ फ्लावरिंग प्लांट वॉज गिवन बाय बेंथम एंड हुकर. और दूसरा है, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम कंसिडर्स एक्सटर्नल फीचर्स ऑफ प्लांट्स एंड नॉट इंटरनल फीचर्स. आपको क्या लगता है, दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है या सिर्फ एक ही करेक्ट है? व्हाट यू थिंक एनीबडी? ओके, आई विल गिव द आंसर. ओनली वन फर्स्ट स्टेटमेंट इज करेक्ट, सेकंड वन इज रॉन्ग. क्योंकि सेकंड में क्या लिखा है उन्होंने, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम कंसिडर एक्सटर्नल फीचर्स ऑफ प्लांट्स एंड नॉट इंटरनल फैक्टर्स, ये रॉन्ग है. तो इसका आंसर ओनली फर्स्ट स्टेटमेंट इज करेक्ट, दैट इज बी. क्वेश्चन नंबर टू, आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट पेयर. देखो कौन सा है इनकरेक्ट पेयर, बोल सकते हो क्या मुझे? फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, ये करेक्ट है. न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी बेस्ड ऑन नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म इन ईच स्पीसीज, ये करेक्ट है. यस एनीवन? इट इज नॉट करेक्ट. हर एक स्पीसीज के तो नंबर नहीं देखते हैं. So that is wrong. So second one is wrong. Then third one, which one of the following statement is incorrect? According to first one is, according to phylogenetic classification system, the organisms belonging to the same taxa have a common ancestor. Ye barabar hai. In numerical taxonomy, number and codes are assigned to all characters and the data are processed. Ye bhi correct hai. थर्ड वन, इन केमो टैक्सोनॉमी इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप बिटवीन वेरियस ऑर्गेनिज्म कैन बी स्टडीड, ये रॉन्ग है. केमो टैक्सोनॉमी में हम लोग ये नहीं करते, ऑन द बेसिस ऑफ केमिकल्स और वॉट एवर सिक्रीशन इज देयर ऑन द केमिस्ट्री ऑफ दैट क्लासिफिकेशन इज डन. दैट मीन्स थर्ड वन फॉर क्वेश्चन थ्री, सी इज अवर आंसर. नो क्वेश्चन फोर, एनी वन? अलगी आर, क्लोरोफाइलस क्रिप्टोगेनस. अल्की आर, ए ऑप्शन. फर्स्ट ऑप्शन क्लोरोफाइलस क्रिप्टोगेनस, वेरी गुड. देन क्वेश्चन नंबर फाइव, कंप्लीट द गिवन एनालॉजी विथ रिस्पेक्ट टू एसोसिएशन ऑफ अल्गी विथ अदर ऑर्गेनिज्म. अल्गी एंड फंजाई लाइकेन, और अल्गी एंड एनिमल दिया है अपने बुक में. स्लोथ बेयर. स्लोथ बेयर, वेरी गुड. क्वेश्चन सिक्स, मैच द कॉलम्स माइक्रोस्कोपिक यूनिसेल्युलर फिलामेंटस एंड कॉलोनियल. माइक्रोस्कोपिक यूनिसेल्युलर कौन है? क्लैमिडोमोनास है. तो वन का डी, तो वन का डी लास्ट में है. फिलामेंटस कौन है? यूलोथ्रिक्स है फिलामेंटस. साल्विनिया तो अलगी है ही नहीं, साल्विनिया इज अ टेरिडोफाइटा. तो फिलामेंटस इज यूलोथ्रिक्स, सो टू का है सी, एंड कॉलोनियल इज वॉल्वॉक्स. आपको ये याद नहीं होगा शायद, 11 में किया है, तो इसके लिए आपको बुक पढ़ना पड़ेगा अपना बुक, नहीं तो नोट्स, दैट इज बेटर. जो नोट्स अपने को भेजे है ना अपने क्लास ने, वो पढ़ो और उसका डायग्राम याद रखो. तो क्वेश्चन सिक्स का आंसर है डी. क्वेश्चन सेवन देखो, In some species of Chlamydomonas, two gametes which are dissimilar in size fuse to form zygote. This type of reproduction is known as. आपको याद है isogamous, heterogamous and oogamous या नहीं याद है? Anisogamous. Anisogamous. See, isogamous का मतलब क्या है? आपको चाहिए तो मैं बोर्ड पे डायग्राम निकालती हूँ. आपने पता है आपको isogamy, anisogamy and oogamy? ये पता है ना, नहीं तो मैं डायग्राम निकालती हूँ. जिनको नहीं पता है वो डायग्राम देख के डायग्राम करके ले लो. आइसोगैमी मींस व्हाट? आई विल स्केच हियर एंड आई विल टेल यू. आइसोगैमी मींस बोथ द गैमेट्स आर सिमिलर. आइसोगैमी मींस बोथ द गैमेट्स आर सिमिलर इन साइज एंड शेप.
ऐसे समझो कि ये दोनों गैमेट सिमिलर है, मेल एंड फीमेल, बोथ गैमेट्स आर सिमिलर, बोथ गैमेट्स आर सिमिलर मॉर्फोलॉजिकली, स्ट्रक्चरली एंड मोटाइल. दिस इज आइसोगैमी. अनाइसोगैमी में क्या रहता है, मेल इज स्मॉल फीमेल इज लार्जर. अभी मैं लिखती नहीं, पता ही चलता है डायग्राम से, ये अनाइसोगैमी, फीमेल इज लार्जर. एंड ओगैमी में मेल इज स्मॉल मोटाइल, फीमेल इज लार्ज एंड नॉन मोटाइल. दिस इज ओगैमी. दिखता है बोर्ड पे, बोर्ड पे दिख रहा है आपको? यस. चाहिए तो डायग्राम करके ले लो. आइसोगैमी में बोथ आर मोटाइल स्मॉल सिमिलर इन साइज एंड शेप. अनाइसोगैमी में फीमेल इज स्लाइटली लार्जर देन मेल, और ओगैमी में फीमेल इज लार्ज एंड नॉन मोटाइल, मेल इज मोटाइल. सो क्वेश्चन 7 का आंसर होगा अनाइसोगैमस. क्वेश्चन 8 करना है अभी. क्वेश्चन 8, आइडेंटिफाई इनकरेक्ट पेयर. क्या होगा वो बोलो मुझे. हाँ, वॉलवॉक्स, वॉलवॉक्स शो ओगैमी. सीबीएसई के नोटबुक में लिखा है वॉलवॉक्स इज एग्जांपल फॉर ओगैमी, तो वो रॉन्ग है. क्वेश्चन नंबर 9, कमर्शियल प्रोडक्ट अगर विच इज यूज्ड इन आइसक्रीम एंड टू ग्रो माइक्रोब्स इन द लैब इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम. अगर इज ऑब्टेन फ्रॉम व्हाट, अगर इज ऑब्टेन फ्रॉम रेड एल्गी, तो इसमें से कौन सा रेड एल्गी है वो मुझे बोलो. सी. सी ऑप्शन. सी करेक्ट. यानी इसका मतलब है आपको ग्रीन एल्गी, ब्राउन एल्गी और रेड एल्गी के एग्जांपल्स याद रहना चाहिए. वो आप कैसे याद रखोगे, बुक में देख के करोगे या मैं बोर्ड पे लिख दूं एग्जांपल्स? क्या बोल रहे हो आप? अब बोल रहे हो कि लिखो तो मैं लिखती हूँ, नहीं तो आप नोट से करोगे तो नोट से करो. क्या करना है, लिखो क्या बोर्ड पे एग्जांपल्स? यस मैम. अरे आप आंसर, आप लोग आंसर ही नहीं दे रहे, और एक ही लड़का आंसर दे रहे हैं, ये क्या है? बाकी लोगों को इंटरेस्ट नहीं है क्या? मैं बोर्ड पे लिखती हूँ एग्जांपल्स. ग्रीन एल्गी,
दिखाई देता है, लिख के ले लो। लिख के हो गया तो बोल देना, फिर आगे का क्वेश्चन करते हैं हम लोग। सीबीएसई ने पोरफायरा रेड एल्गी में लिखा है। लिख के हो गया? यस मैम। और एक चीज नहीं, वो नेक्स्ट टाइम बोल दूंगी। हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक एंड डिप्लॉन्टिक सीबीएसई में थोड़ा अलग ढंग से एक्सप्लेन किया अपने बुक में, अलग ढंग से, लेकिन मैं तो सीबीएसई से करूंगी क्योंकि नीट का पेपर सीबीएसई के हिसाब से है इसलिए। नाउ क्वेश्चन नंबर 10। टू स्पीसीज ऑफ एल्गी आर सेड टू बी क्लोजली रिलेटेड व्हेन, क्या होगा इसका आंसर? They have same type of photosynthetic pigment. Correct. Because based on photosynthetic pigments, algae, the thallophyta or algae are classified. Do you know which pigments are there? Green algae mein kaun se hai? Pigments. Dekho, apne notes mein ek chart bhi hai. Shayad difference likha hai. To green algae mein chlorophyll A aur B rehta hai. Brown algae mein chlorophyll A, C, एंड फ्यूकोजेंथिन बी नहीं है उसमें, क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी एंड फ्यूकोजेंथिन। और रेड एल्गी में क्लोरोफिल ए है, क्लोरोफिल डी है एंड देन आर फाइको इरिथ्रिन, मे बी आर फाइकोसायनिन इज ऑल्सो देयर। दैट मीन्स ये फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स आपको याद रहना चाहिए कि किसमें क्या है। नाउ क्वेश्चन नंबर 11। डैश पिगमेंट इज फाउंड इन ऑल टाइप ऑफ एल्गी। अभी मैंने नाम बताए तो आपको पता ही चला होगा कौन सा पिगमेंट सब में है। क्लोरोफिल ए। यस, वेरी गुड। क्लोरोफिल ए इज प्रेजेंट इन ऑल, क्योंकि अभी मैंने बोला ना ग्रीन एल्गी में क्लोरोफिल ए और बी, ब्राउन एल्गी में क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी एंड फ्यूकोजेंथिन, रेड एल्गी में क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल डी and then R phycoerythrin, R phycocyanin. Okay, read the given statement. It is motile, it is unicellular and microscopic, it belongs to class Chlorophyceae, isogamous type of reproduction occurs. Kaun hoga ye? देखो इसके लिए आपको पूरे डायग्राम। ऑप्शन कौन सा? डी ऑप्शन। यस, क्लैमिडोमोनासिस यूनिसेलुलर मोटाइल। क्लोरेला भी है लेकिन क्लोरेला यूनिसेलुलर नॉन मोटाइल है। वॉल्वॉक्स कॉलोनियल है। यूग्लिना तो ग्रीन एल्गी है ही नहीं। यूग्लिना किसमें आता है, कौन से किंगडम में याद है? यूग्लिना विच किंगडम, फाइव किंगडम में से? किंगडम प्रोटिस्टम। यस, वेरी गुड। और कारा तो अलग ही है, कारा में उगोनियम है, एंथ्रीडियम है, तो कारा अलग ही है, वो हाईली डेवलप्ड ग्रीन एल्गी है। नाउ नेक्स्ट वन, जाइगोटिक मियोसिस इज कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ, अभी मैंने लिख के दिया है। जाइगोटिक मियोसिस किस में मिलता है अपने को? एल्गी में मिलता है।
तो इसमें से ये नीचे जो एग्जांपल्स है वो कौन सा अलग है उसमें? यस मार्केंशिया क्या है? ब्रायोफाइटा है, फ्यूकस क्या है? फ्यूकस अलगी है लेकिन उसमें जायगोटिक मियोसिस नहीं, इट इज एक्सेप्शन। फ्यूनारिया क्या है? फ्यूनारिया यानी मॉस यानी ब्रायोफाइटा। और क्लैमिडोमोनास ग्रीन अलगी है, उसमें जायगोटिक मियोसिस मिलता है। सो आंसर इज 13 का क्लैमिडोमोनास। नाउ 14, इन ग्रीन अलगी सेल वॉल इज डैश, क्या है? फोर्टीन का आंसर क्या होगा? सेल्युलोज एंड पेक्टोज, करेक्ट, वेरी गुड। 15, इन ग्रीन एल्गी क्लोरोप्लास्ट कैन बी नोट्स देखो चाहिए तो और बाद में बोलो मुझे, चलेगा? All of these. Yes, all of these, correct. 16, identify the incorrect statement about pyrenoid. Pyrenoid में क्या होता है? Starch store होता है. It is having protein at the center and it is surrounded by starch. रॉन्ग स्टेटमेंट ढूंढना है हम लोगों को। पाइरिनोइड्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर स्टोरेज, स्टोरेज ऑफ स्टार्च। उसमें क्या रहता है? प्रोटीन रहता है सेंटर में और बाजू में स्टार्च रहता है। और वो पाइरिनोइड कहाँ पे रहते हैं? क्लोरोप्लास्ट पे रहते हैं। इन ग्रीन एल्गी पाइरिनोइड्स आर प्रेजेंट ऑन द क्लोरोप्लास्ट एंड दे स्टोर द फूड मटेरियल। तो अभी इसमें रॉन्ग स्टेटमेंट क्या होगा? 16, answer is last one. Pyrenoids are commonly found in porphyra. This is wrong because pyrenoids are there everywhere, but they contain protein besides starch. They are storage bodies. They are located in chloroplast. Ye sab green algae ke bare mein hai. That is correct. So 16 ka fourth one, D, pyrenoids are commonly found in porphyra. That is wrong statement. Now 17, pyrenoid is found in, अभी बताया मैंने, क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट। क्वेश्चन नंबर 18, इन मेंबर्स ऑफ क्लोरोफाइसी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन टेक्स प्लेस बाय, बुक बुक में देखो, नोट्स में देखो और आंसर दे दो। इजी है ये, पढ़ना चाहिए नोट्स, नहीं तो नहीं आएगा। फ्लैजेलेटेड ज़ूस्पोर्स, करेक्ट। फ्लैजेलेटेड ज़ूस्पोर्स आर प्रोड्यूस इन ग्रीन एल्गी, करेक्ट। इवन इन ब्राउन एल्गी फ्लैजेलेटेड ज़ूस्पोर्स, लेकिन उसमें दो फ्लैजेला लैटरली प्लेस्ड है और दो फ्लैजेला अलग टाइप के है, एक है व्हिप्लैश दूसरा है टेंसिल। 19, द क्लोरोप्लास्ट ऑफ एल्गी मे कंटेन स्ट्रक्चर कॉल्ड पाइरिनॉइड्स। और दूसरा है, पाइरिनोइड्स आर एसोसिएटेड विद बोथ विद द स्टोरेज ऑफ लिपिड्स। अभी कौन सा करेक्ट है इसमें, या दोनों करेक्ट है या दोनों रॉन्ग है? पाइरिनोइड में लिपिड्स रहते हैं क्या? नहीं रहते, स्टार्च एंड प्रोटीन, तो रीजन रॉन्ग है। रीजन इज रॉन्ग क्योंकि लिपिड नहीं रहते हैं, पाइरिनोइड में स्टार्च एंड प्रोटीन रहता है। 20, an example of colonial alga is, आपको डायग्राम याद रखना है सीबीएसई के बुक के। चाहिए तो लिख के ले लो, क्लोरेला यूनिसेल्युलर नॉन मोटाइल है। क्लोरेला यूनिसेल्युलर नॉन मोटाइल,
यूलोथ्रिक्स एंड स्पायरोगायरा फिलामेंटस. तो बचा कौन? कॉलोनियल वॉलवॉक्स. वॉलवॉक्स इज कॉलोनियल ग्रीन अलगा. इट इज अ कॉलोनी. देखो नोट्स में डायग्राम दिए है वॉलवॉक्स के. आपको देखना है क्या? मैं नोट्स में नहीं, मैं मेरे बुक में दिखाती हूँ आपको. ये देखो वॉलवॉक्स दिखाई देता है, ये ऊपर वाला. Yes. कॉलोनियल वॉल्व, कॉलोनियल ग्रीन एल्गी, मोटाइल कॉलोनी वॉलवॉक्स. चलो अभी 20 तक हो गए, मुझे लगता है यहाँ हम स्टॉप करेंगे. तो याद रखने को इजी होगा, 20 तक हो गया है, नेक्स्ट टाइम उसके आगे का. लेकिन आपको मैं एक होमवर्क दे रही हूँ. वो होमवर्क वो अपने हम लोगों ने जो मेंडल का लॉ का जेनेटिक बेसिस वो जो चैप्टर खत्म किया उसके जो क्वेश्चन है वो सॉल्व करो, उसमें से जो डाउट है वो पूछो. और ये किंगडम प्लांटी नोट्स पढ़ के आना. नोट्स मीन्स जो अपने को क्लास ने भेजा है ना नोट्स, वो पूरा पढ़ के आना, तो आपका आंसर फटाफट आ जाएंगे. तो ये आपका होमवर्क नेक्स्ट संडे के लिए, जेनेटिक बेसिस ऑफ